दोस्तों वीडियो मज़ेदार होने वाला है। ये सीन है जब दूल्हा दुल्हन के घर आता है आफ्टर मैरिज, उसकी सालियाँ दरवाज़ा बंद कर देती हैं या कुछ कुछ होता है मज़ेदार प्रोग्राम। आप लोग वीडियो में बने रहिए, देखिए पूरा मज़ा आएगा आप लोग को भी। मजा नहीं आ रहा है। ये बड़ी अच्छी बात कही है। Oh no! अरे कहना क्या चाहते हो? रुको जरा, नहीं, सबर करो। बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ, अरे कहना क्या चाहते हो? चलो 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 गाना शुरू करो, अपने जीजा को इम्प्रेस करने के लिए कुछ तो करो यार। चलो चलो ये गाना गाना, चलो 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 शुरू करो शुरू करो शुरू करो। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। ये बड़ी अच्छी बात कही है। अरे कहना क्या चाहते हो? हम लोग को पहले होना चाहिए। देर है, कब कब हम लोग को पहले। हम लोग सेटल करते हैं। दीपा वीडियो रिकॉर्डिंग करता, आप बोलेगा नहीं सारा। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। ले मन तो पता ही दो कि था बाबा। मजाक हो रहा है, एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। ये बड़ी अच्छी बात कही है। आप हम लोग Oh no! मजा नहीं आ रहा है। ये बड़ी अच्छी बात कही है। फाइनली सालियों का मेहनत रंग लाया और जीजा को कुछ ना कुछ लूटने में ये लोग सफल हो गए। पता नहीं कितना मिला, वो तो मुझे पता नहीं है। चलिए आप लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिएगा, कुछ भी मज़ा आया है तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, और चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही, बाय बाय।